एक जंगल में एक शेर रहता था। वह बहुत ही शक्तिशाली और गर्वित था। एक दिन उसके पास एक छोटा चिड़िया आया और कहा, शेर अंकल, मैं आपके सामने एक सवाल पूछना चाहता हूँ। शेर ने कहा, पूछो चिड़िया। चिड़िया ने पूछा, आप इतने शक्तिशाली हैं, फिर भी आप कभी कभी डर जाते हैं। शेर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं डर नहीं जाता, लेकिन मैं समझता हूँ कि हर किसी के अंदर कुछ न कुछ कमजोरी होती है। मैं अपनी कमजोरी को पहचानने के लिए हमेशा सावधान रहता हूँ। चिड़िया ने शेर की बात सुनी और अपने दिल में याद रखा कि हर किसी के अंदर कुछ न कुछ कमजोरी होती है, और उसे पहचानने के लिए हमेशा सावधान रहना चाहिए। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि आत्मज्ञान और सावधानी से हम अपनी कमजोरियों को दूर कर सकते हैं और मजबूत बन सकते हैं।